क्या आपको सर्दियों में नज़ला, ज़ुकाम, खाँसी की शिकायत रहती है या स्मोक की वजह से परेशान हैं? इस परेशानी का हल लेकर आई हूँ, इस रेमेडी को बनाएँ और पूरी सर्दियाँ नज़ला, ज़ुकाम, खाँसी से छुटकारा हासिल करें। ये रेमेडी नहायत आसान है और बहुत ही आज़मूदा है, बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी है। इसको बना के लंबे अरसे के लिए भी आप रख सकते हैं। चलें इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं, लेकिन इस रेसिपी को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम अदरक, हल्दी और ये आंवला लेंगे। आंवला मैंने ये ताज़ा लिए हैं आंवला, 2 अदद आंवला है, ये हल्दी ली है, बिल्कुल फ्रेश हल्दी है। इसको हमने थोड़ी मिक़दार में लेना है। ये देखें इतनी मिक़दार में मैंने ये हल्दी ली है और ये 1 प्याली के करीब जो है अदरक बन जाते हैं, ये इतना अदरक लिया है। आप चाहें तो अदरक हल्दी की मिक़दार जो है वो कम भी कर सकते हैं, इसकी क्वांटिटी कम कर सकते हैं। इसके बाद मैंने देसी गुड़ लिया है 1 प्याली के करीब। इस गुड़ को हम थोड़ा-सा पिघला लेंगे ताकि इसमें जो भी मिट्टी वगैरह है वो नीचे बैठ जाए और जो गुड़ लिक्विड है हम इसमें इस्तेमाल कर सकें। दूसरी तरफ हम एक जाली लेंगे या कोई भी बारबेक्यू वाली जो होती है जाली वो ले लेते हैं और उसके ऊपर हम ये अदरक, आंवला और हल्दी रखेंगे, इसको आग पर सेकेंगे। इसको बहुत ज़्यादा सेकना नहीं है, सिर्फ 1-2 मिनट के लिए हमने इसको थोड़ा-सा सेकना है ताकि हर तरफ से इसका छिलका जो है वो ब्लैक हो जाए और इसको थोड़ा-सा अंदर से जो है नरम हो जाए। चलें जी, ये देखें 1 से 2 मिनट सिर्फ लगे हैं और ये हमारा अदरक, हल्दी और आंवला जो है बिल्कुल रेडी हो चुका है, अंदर से भी नरम हो गया है। और ये देखें इसको इस तरह से इसका छिलका हम उतारेंगे छुरी की मदद से, हल्दी को भी और ये देखें अदरक और हल्दी हम इसी तरह सारा साफ़ कर लेंगे। आंवला का भी छिलका जो है, जो ब्राउन हुआ है वो उतार लेंगे। ये देखें मैंने धो लिया है इसको छील के, ये कितना नरम हो चुके हैं। अब इसको हम काट के जो है किसी ग्राइंडर में, चॉपर में जो है बारीक चॉप कर लेंगे। चलें जी, इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे। एक ग्राइंडर लेंगे, इसमें ये सारे हम डाल लेंगे और इसमें अगर ज़रूरत होगी तो पानी थोड़ा-सा शामिल करेंगे। 2 से 3 टेबलस्पून हम पानी शामिल करेंगे और बारीक पेस्ट बना लेंगे। ये देखें बहुत ही अच्छा सा पेस्ट रेडी हो चुका है। अब दूसरी तरफ एक फ्राइंग पैन लेंगे, 2 से 3 टेबलस्पून जो है हम देसी घी का लेंगे। देसी घी से इसका टेस्ट अच्छा आएगा, ऑयल ना यूज़ करें, देसी घी ही इसके लिए बेस्ट है। चलें जी, अब देसी घी के साथ ही हम इसके ऊपर जो पेस्ट है वो हमने बना के रखा था वो शामिल कर देंगे और इसका पानी जो है हम भून-भून के इसका पानी ड्राई करेंगे। 7 से 8 मिनट लगेंगे इसको दरमियानी आंच पर हमने इसको भूनना है ताकि पानी इसका अच्छी तरह से ड्राई हो जाए। ये देखें जो अदरक का और दूसरा पानी जो थोड़ा 2 से 3 टेबलस्पून डाला था वो पानी ड्राई हो चुका है। अब हाफ टी स्पून इसमें काली मिर्च शामिल करेंगे पिसी हुई। ये देखें और जो हमने गुड़ का पानी रेडी किया था इसका मिक्सचर वो छान के इसमें गुड़ डाल देंगे। ये पूरा 1 प्याली 1 कप के करीब गुड़ है इसमें चला जाएगा और इसको हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ये रेमेडी बहुत ही ज़बरदस्त है, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको हल्दी ज़्यादा डालने से या अदरक ज़्यादा डालने से मसला है, तो आप इसकी क्वांटिटी कम कर सकते हैं। अब इसको हम पकाएँगे, तब तक पकाएँगे जब तक कि इसका पानी जो है वो खुश्क ना हो जाए और ये थोड़ा-सा थिक मिक्सचर हमारा बन जाएगा। ये देखें हम 7 से 8 मिनट लगे हैं इसको पकाने में और ये देखें माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का हमारी रेमेडी जो है वो रेडी हो चुकी है। इसको आप जो है किसी जार में लंबे अरसे के लिए बनाकर महफूज़ कर सकते हैं। माशाल्लाह से ये देखें ज़बरदस्त किस्म की हमारी रेमेडी बनकर रेडी हुई है। किसी भी किस्म का नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, चेस्ट का मसला है तो ये इसके लिए बहुत ही आज़मूदा और बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसको दिन में 1 से 2 मरतबा जो है हाफ़ चम्मच या इससे कम आप लें, बहुत ही फ़ायदा देगा। उम्मीद है आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली रेसिपी में, तब तक के लिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।